Audio Jungle. दोस्तों आज हम करेंगे स्टीयरिंग रैक को रिपेयर। मारुति वैगनर 2004 मॉडल की ये स्टीयरिंग रैक है। तो इसको आज हम रिपेयर करेंगे। क्यों रिपेयर करेंगे? क्योंकि इसमें आवाज़ आ रही थी, गाड़ी के अंदर घट घट की आवाज़ आ रही थी। तो हमने इसको चेक किया था तो इसमें प्लेन थी, इसकी वजह से हम इसको आज रिपेयर करेंगे। तो रिपेयर करने के लिए हमें सबसे पहले इसके टाई रॉड को अलग करना होगा। ये लगे हुए हैं जो कि टाई रॉड, इसमें इसको अलग करना होगा। तो चलिए हम इसको अलग करते हैं। तो हमने इसके दोनों टाई रॉड अलग कर लिए हैं। फिर हम आपको ये खोल के दिखाते हैं। ये मैंने पहले ही लूज़ कर रखा है। इसको खोलने से पहले हमें इसको खोलना होता है। ये लॉक लगा हुआ होता है इसका, ये मैंने लूज़ कर रखा है पहले। और इसको हम 19 की चाबी से खोल लेंगे। इसको यहाँ से एडजस्ट करते हैं रैक को। मैंने इसको खोल लिया है। इसके अंदर एक बुश लगा हुआ होता है, तो हम इसके पिनियन को निकालते हैं। तो हमने इसके नट को खोल लिया है, बाहर निकाल लिया है। अब इसके पिनियन को निकालते हैं। ये देखिए पिनियन बाहर आ चुका है हमारा। और हम इसके सबसे पहले बेरिंग को चेक करते हैं। बेरिंग तो हमारा सी ठीक है, ओके है बिल्कुल। और हम इसकी रॉड को बाहर निकालते हैं। ये लगी है जो इसमें, ये देख सकते हैं आप। ये है इसकी रॉड स्टीयरिंग की। ये इसमें ग्रुप हैं, इसमें फंस कर ये चलती है जब भी हम स्टीयरिंग काटते हैं। ये यहाँ पे फंसता है, इसकी वजह से हमारा स्टीयरिंग चलता है। तो हम इसके बुश निकालते हैं। इसमें एक बुश लगा हुआ है यहाँ पे, इस बुश को हम निकालते हैं पहले। तो हमने इसके दोनों बुश निकाल लिए हैं। ये देखिए, ये बुश यहाँ पे लगा हुआ था, इस तरीके से ये लगा रहता है। इसमें ये लॉक हैं, ये इसके अंदर फंस जाते हैं। ये रैक में हमारे लगता है इस तरीके से। आप देख सकते हैं इसमें प्ले और ये वाला बुश है जो कि इस तरीके से यहाँ पे लगता है। तो इसको हम चेंज करेंगे। और पिनियन तो हमारा ठीक है, बेरिंग भी ठीक है इसका। तो ये बोर्ड आप देख सकते हैं बिल्कुल फट गया है इसका। इसको हमें चेंज करना है। और एक ये एंड चेंज करना है इसका। टाई रॉड तो हमारा ठीक है। तो हमें इसकी किट मंगाना है सबसे पहले। तो हम इसकी किट लेकर आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो हमारा सामान आ चुका है, आप देख सकते हैं। ये किट है इसकी, मारुति की जेन्युइन। और ये बूट हैं। और ये टाई क्लिप हैं जो इसमें आगे फंसाना पड़ते हैं। तो किट दिखाते हैं हम आपको। ये 275 रुपये की है। ये बुश और ये वाला देख सकते हैं आप। तो फटाफट हम इसको फिट करते हैं। तो रैक को हमने बिल्कुल फिट कर लिया। हमारी रैक बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है, आप देख सकते हैं।
जो भी इसकी किट थी वो पूरी हमने कंप्लीट इसमें डाल दी है। ये बुश तो ठीक था, तो पुराना ही है ये। बाकी ये बुश और ये बूट इसका दोनों चेंज किए थे हमने। कंप्लीट हो चुकी है, तो हम इसको गाड़ी में फिट करते हैं फटाफट। और वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।